हेलो गाइस एंड वेलकम बैक टू दी चैनल। तो भाई आज अपने पास है मारुति ब्रेजा। इसमें इशू है सस्पेंशन नॉइस का, मतलब कि गाड़ी किसी गड्ढे रास्ते में जा रहा है ना, ब्रेकर से जंप भी कर रहा है तो भाई एकदम अजीब सा आवाज़ आ रहा है। ऐसे तो फिलहाल अभी मैं हाईवे पे हूँ, तो हाईवे पे उतना कोई आवाज़ नहीं है, मतलब कि आपको हाईवे में पता ही नहीं चलेगा कि इसमें कोई इशू है इसका सस्पेंशन में। तो भाई अभी फिलहाल इसमें कोई नॉइस नहीं आ रहा है। किसी खराब रास्ते पे मैं लेके चलता हूँ इस गाड़ी को और आपको भाई इसका मैं नॉइस चेकआउट कराता हूँ कि इसमें आवाज़ एक्चुअल में आ किस चीज़ का है। जैसे तो भाई गाड़ी टोटल चल चुका है 68,000 किलोमीटर आसपास। तो भाई 68,000 किलोमीटर अगर कोई भी गाड़ी चल रहा है तो इसमें नॉर्मल जो है ना भाई बुशिंग वशिंग कट ही जाता है, और इसमें भी 100% वही दिक्कत है, बुशिंग वगैरह जो है ना इसका कट गया, इसीलिए ये आवाज़ कर रहा है। लेकिन फिलहाल अभी प्लेन रास्ते में बिल्कुल कुछ आवाज़ नहीं आ रहा, आप सुन सकते हो भाई। वैसे तो पेट्रोल गाड़ी ऑलरेडी बहुत ज़्यादा साइलेंट रहता है, तो भाई आपको थोड़ा थोड़ा आवाज़ ही पता चलता है, लेकिन फिलहाल अभी इसमें प्लेन रास्ते पर तो कोई आवाज़ नहीं आ रहा है। मैं लेके चलता हूँ इसको किसी खराब रास्ते पे, वहाँ पे आपको इसका ना आवाज़ सुनाऊंगा कि भाई क्या आवाज़ आ रहा है। बाकी भाई मेरे को तो लग रहा है कि इसका जो लोअर आर्म का बुश रहता है ना वो कट चुका है। तो भाई चलो फटाफट से चलते हैं वर्कशॉप, वहाँ पे गाड़ी खुलवाते हैं और आपको दिखाता हूँ कि एक्चुअल में प्रॉब्लम क्या है। लेकिन उससे पहले आप ये भी देख लेना कि आवाज़ किस टाइप का आ रहा है, और काम होने के बाद गाड़ी का आवाज़ बंद होता है या नहीं होता वो भी आप देख लेना। तो भाई अगर आपने मेरा चैनल पर सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दो और साथ में चैनल को भी सही सब्सक्राइब कर दो। और फटाफट से मैं पहुँचता हूँ वर्कशॉप, फिर आपसे मिलता हूँ। बात सुनो इसका। ये जो खट खट बज रहा है ना यही साउंड है, इसी साउंड के चलते ना इसका लोअर आर्म खुलवाएंगे। वैसे तो भाई 100% कन्फर्म है कि इसका बुश कट ही चुका है, लेकिन फिर भी आप एक बार फिर से आवाज़ सुने यहाँ पे। ये जो खट खट का जो नॉइज़ आ रहा है ना, वैसे तो भाई बहुत ज़्यादा कम है, उतना ज़्यादा नीड नहीं है इसको खुलवाने का फिलहाल, लेकिन अब करना ही तो चेंज करना ही पड़ेगा। अब देखो प्लेन रास्ते में कोई आवाज़ नहीं है, एकदम शांत, कुछ आवाज़ नहीं आ रहा है इसमें, एकदम साइलेंट चलेगा प्लेन रास्ते में। जैसे ही कुछ उबड़ खाबड़ रास्ता आता है ना, ब्रेकर वगैरह, तब ये साउंड करता है। फिर से देखना, यहाँ पे करेगा। ऐसा कुछ साउंड है। अब चलते हैं सीधा वर्कशॉप, खुलवाते हैं गाड़ी का टायर वगैरह, फिर आपको दिखाता हूँ कि एक्चुअल में कटा कौन सा बुश है। पहुंच गया हूँ मैं वर्कशॉप और मेरी गाड़ी का भी काम स्टार्ट हो चुका है। तो भाई सबसे पहले गाड़ी का व्हील ओपन होगा। व्हील ओपन होने के बाद मैं आपको दिखाऊंगा कि भाई कहाँ पे कौन सा बुश कटा हुआ है। आपको प्रॉपर तो मैं भाई पूरा लोअर आर्म खुलने के बाद ही दिखा पाऊंगा कि कौन सा बुश कटा है, जिसकी वजह से गाड़ी जो चलने में बहुत ज़्यादा खड़खड़ का नॉइस कर रहा है। तो भाई कभी भी आपका गाड़ी में सस्पेंशन का नॉइस आता है तो मैक्सिमम जो रहता है वो रहता है गाड़ी का बुश कट जाना। गाड़ी जो है जब 70-80 हज़ार किलोमीटर चलता है तो गाड़ी का बुश जो है कट जाता है, और ये गाड़ी भी लगभग जो 70,000 किलोमीटर के आसपास चल चुका है, इसलिए इसका जो लोअर आर्म का बुश है वो भी कट चुका है। तो भाई आपके पास दो ऑप्शन होता है, या तो लोअर आर्म को रिपेयर करवा लो या डायरेक्टली उसको न्यू लोअर आर्म से रिप्लेस कर दो। लेकिन अगर आप इसको रिपेयर करवाते हो तो भाई लगभग जो है ना खर्चा उतना ही आ जाता है, इसलिए सबसे ज़्यादा बढ़िया है कि भाई आप जो सीधा का सीधा इसमें नया लोअर आर्म ही डाल दो। इससे होगा क्या भाई, आपका टाइम भी बचेगा, क्योंकि भाई आपको लैथ वगैरह में जाना होगा तो इसमें बहुत ज़्यादा आपका जो है टाइम कंज्यूम हो जाता है। उससे अच्छा है भाई 300-400 रुपये ऊपर पे करके आप डायरेक्टली जो गाड़ी का न्यू लोअर आर्म ही डलवा दो। फिलहाल अभी देखो भाई एक बुश देखो आपको यहाँ पे कटा हुआ दिख रहा है, यहाँ पे देखो रबर पे क्रैक आ गया है। तो भाई रबर का पार्ट जो होता है ना धीरे धीरे क्रैक आने लगता है, और क्रैक आने की वजह से ही जो है ना इस लोअर आर्म में प्ले आता है, और प्ले आने की वजह से ही ये जो है खराब रास्ते पे साउंड करता है। और अगर आप जो साउंड को इग्नोर करके कंटिन्यू गाड़ी चलाते हो तो भाई इससे आपका जो लोअर आर्म है उस पर कोई डैमेज नहीं आएगा, आपका जो टायर है वो धीरे धीरे गाड़ी खाने लगेगा। तो भाई देख लो पूरा लोअर आर्म बाहर आ चुका है, और भी इसको एकदम ध्यान से देखो इसका जो बुश है कितना ज़्यादा कट चुका है। एक बार आपको अच्छे से दिखाने का कोशिश करता हूँ, आप ध्यान से देखो इसका जो बुश है इसमें कितना ज़्यादा जो है क्रैक आ गया है, और इसका बॉल जॉइंट देखो कितना ज़्यादा लूज हो गया। लूज बॉल जॉइंट भी खराब रास्ते पे आवाज़ करता है, और साथ में बुश तो कट ही गया है। तो भाई समझ जाओ कि आपका ये वाला लोअर आर्म पूरा डेड हो चुका है, आपको इसको न्यू लोअर आर्म डाल के रिप्लेस करना पड़ेगा। क्योंकि भाई अभी इसका बॉल जॉइंट देखो, इसके अंदर जितना भी ग्रीस वगैरह रहता है पूरा का पूरा लीक हो चुका है। ऐसे कंडीशन पर ही गाड़ी जो है खराब रास्ते पर आवाज़ करने लगता है। ये है इस गाड़ी का न्यू लोअर आर्म। तो भाई इसको फिट कर देंगे और गाड़ी में जितना भी नॉइस है खटपट का पूरा सॉल्व हो जाएगा। बाकी भाई अब इसका बुश वगैरह चेक करो कितना ज़्यादा सही कंडीशन पे, और साथ में इसका बॉल जॉइंट अगर आप मैं खोल के दिखाऊँ तो भाई ये बहुत ज़्यादा हार्ड रहता है, ये बिल्कुल हाथ से ईजिली मूव नहीं होता। तो आप सोच लो भाई जो चीज़ हाथ से मूव नहीं हो पा रहा है वो सोचो भाई पुराने बॉल जॉइंट में देखो कितना ज़्यादा प्ले आ चुका था। तो भाई ऐसा कुछ कंडीशन रहता है। अब चलो इसको फटाफट से इंस्टॉल कर देते हैं। किसी भी चीज़ को इंस्टॉल करने से पहले एक बार उसका साइज़ ज़रूर चेक कर लो कि भाई वो एकदम सेम है या नहीं है। कभी कभी क्या होता है भाई गलत पार्ट आ जाता है, और गलत पार्ट आने की वजह से दिक्कत होता है। तो भाई इसलिए प्रॉपर एक बार साइज़ चेक कर लो, साइज़ एकदम कंफर्म हो चुका है। तो अब चलो फटाफट से इसको गाड़ी में इंस्टॉल करने का प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। तो भाई ये काफ़ी ज़्यादा ईजी है, कोई ज़्यादा बड़ा काम नहीं है। मुश्किल से मुश्किल आधे घंटे में आपको जो लोअर आर्म है वो इंस्टॉल हो जाएगा।
ये है दूसरी साइड का लोअर आर्म। इसका जो है बुश देखो भाई, ये थोड़ा सा मतलब कि उस वाले बुश के कंपैरिजन में थोड़ा कम कटा है। कट तो ये भी है, आप देख लो भाई इसमें भी क्रैक आ ही गया है, लेकिन उस वाले के कंपैरिजन में थोड़ा सा कम कटा है। लेकिन भाई ये भी डेड है, इसके कारण भी गाड़ी आवाज़ करता है। और साथ में गाड़ी का इसका भी बॉल जॉइंट है वो भी खराब हो चुका है, देख लो कितना ज़्यादा लूज़ हो गया। इसका जो लुब्रिकेशन है वो तो लीक नहीं हुआ है, लेकिन फिर भी देखो बॉल जॉइंट कितना ज़्यादा लीक हो चुका है। लेफ्ट साइड का लोअर आर्म सही से इंस्टॉल हो चुका है। अब करने जा रहे हैं राइट साइड का लोअर आर्म इंस्टॉल। तो भाई फाइनली कार के सस्पेंशन का काम कंप्लीट हो चुका है। अब चल रहा है इस गाड़ी का सर्विसिंग। अब करवा रहे हैं इस गाड़ी का इंजन ऑयल चेंज, साथ में इंजन ऑयल, एयर फिल्टर, ऑयल फिल्टर। तो भाई ये सब तीनों चीज़ जो है इस गाड़ी का चेंज अभी होने वाला है। तो भाई सबसे पहला काम इस गाड़ी का ऑयल ड्रेन करवा देते हैं, ताकि जब तक ऑयल जो है अच्छे से ड्रेन होता रहे तब तक गाड़ी का ऑयल फिल्टर भी खुल जाए, नया ऑयल फिल्टर फिट भी हो जाए, और साथ में गाड़ी का एयर फिल्टर वगैरह भी चेंज करवा लेंगे। तो चलो फटाफट से गाड़ी का ऑयल ड्रेन करवा लेते हैं। कार में भाई ओरिजिनल MGP का ऑयल फिल्टर यूज़ कर रहे हैं, जो कि आपको भी साथ में करना ही चाहिए। बाकी भाई इस ऑयल फिल्टर का प्राइस बताऊंगा तो भाई तो आप एकदम शॉक हो जाओगे कि भाई मारुति का पार्ट इतना ज़्यादा सस्ता कैसे है। ये ऑयल फिल्टर मात्र 70 रुपये का ही है। तो भाई आप सोच लो ये जो है कितना ज़्यादा सस्ता है। एक बार फिर से इसका ऑयल फिल्टर चेक कर लो भाई, इसमें मारुति सुजुकी लिखा हुआ है, मतलब कि भाई ये मारुति का जेन्युइन पार्ट ही है जो कि हम लोग इस गाड़ी पर यूज़ कर रहे हैं। अब टाइम है कार में इंजन ऑयल डालने का। तो भाई इस गाड़ी पे हम लोग टाटा मोटर्स का ओरिजिनल सिंथेटिक ऑयल यूज़ कर रहे हैं। तो भाई ये फुल्ली सिंथेटिक इंजन ऑयल है 5W30, जो कि हम लोग इस मारुति ब्रेजा 1.5 लीटर में यूज़ करने वाले हैं। तो चलो भाई ऑयल को भी फटाफट से डाल देते हैं। सो गाइस फाइनली इस मारुति ब्रेजा का काम डन हो चुका है। और इस गाड़ी में जो इशू था वो था सस्पेंशन नॉइज का। सस्पेंशन नॉइज इसमें काफ़ी ज़्यादा आ रहा था, आपने वीडियो के स्टार्टिंग में तो सुन ही लिया होगा। तो भाई फाइनली इस गाड़ी का दोनों लेफ्ट और राइट का लोअर आर्म चेंज हुआ है, क्योंकि भाई उसका दोनों का बुश जो है ना हद से ज़्यादा कट गया था। बुश कटने के कारण ही इसमें बहुत ज़्यादा गंदा आवाज़ आ रहा था खराब रास्ते पे जाने पे। तो भाई फाइनली इस गाड़ी का काम कंप्लीट हो चुका है, और प्लस साथ में इस गाड़ी का सर्विस भी हुआ है, क्योंकि भाई गाड़ी जो है 10,000 से ऊपर चल चुका था। तो भाई हम लोगों ने फाइनली इस गाड़ी का सर्विसिंग भी करवा दिया। इस गाड़ी का एयर फिल्टर, ऑयल फिल्टर, इंजन ऑयल, कैबिन फिल्टर सब कुछ चेंज हो चुका है। और अगर आपका कार भी किसी खराब रास्ते में चलने से किसी मेटल टू मेटल पार्ट टकराने का आवाज़ आ रहा है, तो भाई एक बार सस्पेंशन का पार्ट जरूर चेक करवा लेना। हो सकता है कि भाई आपकी गाड़ी का भी बुश कट चुका हो। तो भाई फाइनली इस गाड़ी का काम डन हो चुका है। तो भाई अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो भाई फटाफट से वीडियो को लाइक करना, और साथ में चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि इस टाइप का इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको सिर्फ और सिर्फ इसी चैनल पर देखने को मिलेगा। तो भाई मिलते हैं किसी नेक्स्ट इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तक के लिए वीडियो को लाइक कर देना।